हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे भाई कि हम अगर आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहा है, तो भाई क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो पहले आपको अपने फ़ोन में चेक करनी है किसी भी सर्विस सेंटर में जाने से पहले या किसी भी फ़ोन रिपेयर वाले को दिखाने से पहले। कुछ भाई नॉर्मल बातें होती हैं और भाई ये बातें सिर्फ मैं उन लोगों को बता रहा हूँ जिनको नहीं पता होगा। जो लोग जिनको नहीं पता है और देखते हैं भाई, जिनको पता है वो तो वीडियो को छोड़ दें और कोई दूसरी वीडियो देखें बढ़िया वाली जिसमें आपका मनोरंजन भी हो। ये वीडियो भाई केवल उन लोगों के लिए इंफॉर्मेशन है, उन लोगों के लिए नॉलेज है जिनको नहीं पता है फ़ोन में आवाज़ आनी बंद हो गई है। और भाई देखो, सर्च आजकल यूट्यूब पे कोई कुछ भी कर सकता है। यूट्यूब पे खाली आपको, चाहे आप पढ़े हुए हो चाहे नहीं पढ़े लिखे हो, चाहे आपको फ़ोन के अंदर कुछ समझ में आता है नहीं आता, सिंपल होता है भाई, यूट्यूब ओपन करो और उसके अंदर खाली बोलना होता है, वॉइस सर्च होती है कि भैया मेरे फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही, क्या करें। तो आपको बहुत सारी वीडियो उनके सामने आ जाती हैं, तो वही लोग इसको सर्च करते हैं और देखते हैं। तो भाई मैं कुछ सिंपल स्टेप्स बताने वाला हूँ, सिंपल बातें जिनको आप एक बार आपको चेक कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। भाई अगर उनसे नहीं चलता है तो फिर तो आपको सर्विस सेंटर जाना ही होगा। पर क्या पता भाई कुछ ऐसी सेटिंग हो रखी हो जो छेड़ दी हो आपके फ़ोन में, छिड़ गई हो भाई गलती से, तो पहले उनको चेक कर लेना है आपके फ़ोन के अंदर आवाज़ क्यों नहीं आ रही। पहली बात भाई, आवाज़ अगर कॉल की आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है, या फिर आपको किसी गाने की आवाज़ नहीं आ रही जो आप यूट्यूब प्ले कर रहे हो या कुछ भी इंस्टाग्राम चल रील चला रहे हो, उसकी आवाज़ें, वो आवाज़ अलग अलग होती हैं। तो भाई सबसे पहले अगर आपको कॉल करते हैं और कॉल की आवाज़ नहीं आ रही है, तो सबसे पहले भाई आपको चेक कर लेना है सेटिंग्स में जाके, और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, ठीक है। यहाँ पे भाई देखो सारी आपकी आवाज़ होती हैं। इसमें देखिए रिंग टोन की आवाज़ भी यहाँ पे, अगर रिंग टोन की आवाज़ नहीं आ रही है, अगर ये आपका बंद है तो भाई रिंग टोन की आवाज़ आपकी नहीं आएगी। ये देखिए यहाँ से कट हो जाता है, क्योंकि ये यहाँ पे जो है, ये देखिए यहाँ पे साइलेंट हो जाता है। तो सबसे पहले फ़ोन में चेक करना है कहीं फ़ोन साइलेंट तो नहीं है, कि रिंगटोन की आवाज़ आपको नहीं आ रही है, ठीक है, इसको चेक कर लेना है। उसके बाद भाई देखो, ये दूसरा है मीडिया का। मीडिया मतलब जो भी आप अगर यूट्यूब चलाते हो या कुछ भी वीडियो प्ले करोगे तो उसकी आवाज़ को बोलते हैं मीडिया, ठीक है। तो अगर मीडिया की आवाज़ ये अगर यहाँ पे 0 हो जाएगा तो आपको मीडिया की आवाज़ नहीं आएगी। देखो यहाँ पे कट का निशान लग जाता है ना, जब कट लग गया, यहाँ पे भी कट लग गया, तो रिंगटोन बंद हो गई, यहाँ से मीडिया बंद हो गई। आप चलाओगे फ़ोन को, आपको आवाज़ ही नहीं आएगी उसके अंदर से, तो भाई क्या करोगे आप, ये आप आवाज़ नहीं आएगी, आप परेशान हो गए। तो सबसे पहले ये सेटिंग चेक कर लेनी है मीडिया की, कि मीडिया की आवाज़ यहाँ से हो रखी है या नहीं हो रखी, ये दोनों यहाँ पे कट तो नहीं हो रखा है इन दोनों के अंदर, ठीक है। उसके बाद होगी भाई आपके, आप बोलते हो भाई किसी का कॉल आ रहा है, तो भाई कॉल की आवाज़ नहीं आ रही। अगर कॉल पे कोई करता है आवाज़ नहीं आती, तो उसके लिए भाई सिंपल सा एक फंडा मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को यहाँ पे ये एरोप्लेन का एक मोड दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और आपको 5 से 10 सेकंड का वेट करना है, ठीक है। मैं कॉल की आवाज़ के लिए बता रहा हूँ, और कोई कॉल कर रहा है, कॉल की आवाज़ नहीं आ रही, तो आपको भाई एरोप्लेन मोड को यहाँ दबा देना है। 5 से 10 सेकंड का वेट करना है। आप गिनती गिन सकते हो, 1 2 3 4 5 या 1 से 10 तक। उसके बाद आपको गिनने के बाद इसको एक बार दोबारा से छोड़ देना है, ठीक है। जैसे ही छोड़ दोगे, आपके नेटवर्क एक बार यहाँ से डिस्कनेक्ट होने के बाद दोबारा से कनेक्ट हो जाएंगे आपके नेटवर्क जो फ़ोन के हैं। उसके बाद भाई, उसके बाद भी अगर आवाज़ नहीं आती तो आपको एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है, उसके बाद स्विच ऑन कर देना है, ठीक है। स्विच ऑफ करके ऑन करोगे ना, तो उसके बाद से अगर नेटवर्क में कनेक्शन है तो भाई आपकी नेटवर्क की आवाज़ जो है आने लगेगी, ठीक है। तो भाई ये कुछ सिंपल सी सेटिंग्स है जिन्हें आप चेक कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आती है, मीडिया की आवाज़ नहीं आती, एक बार यहाँ से चेक कर लेना है, ठीक है। अगर आपकी रिंगटोन की आवाज़ नहीं आ रही तो यहाँ से चेक कर लेना है। उसके बाद भाई एक और होता है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साइलेंट मोड आप यहाँ से भी एक्टिवेट हो जाता है। ये देखिए यहाँ से अगर ये दबा होगा तो साइलेंट मोड जो है यहाँ से देखिए ये हट चुका है, और जब यहाँ से इसको कर देते साइलेंट मोड और ऑन हो जाता है। तो साइलेंट मोड है ना, तो इसको हटा के रखना है, कि साइलेंट मोड तो आपके फ़ोन में ऑन नहीं हो रखा, ठीक है जी। तो ये भाई कुछ सेटिंग्स हैं जो नॉर्मल वाली होती हैं, जिनको आपको चेक कर लेना है। अगर साउंड इनकी वजह से नहीं आ रहा है तो भाई आपको ये सेटिंग अपनी कर लेनी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्ते।